वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। ये है हमारे असद भाई, ये आ रहे हैं ज़मीन से। यूं देखो। सलाम अलैकुम असद भाई। वालेकुम सलाम सर। असद भाई क्या हाल अच्छा ठीक है? चावल का क्या हाल है? चावल सही है, सही अच्छी रिजल्ट दे रहे हैं भाई। ये कौन सा बीज है? इसका नाम क्या था? इसका नाम है मधु। मधु। और वो सामने किधर है? और इस तरफ ये मुर्ग है। इसका ये संग दिखाओ थोड़ा सा इनको। ये देखो माशाल्लाह कितना बेहतरीन है। हम लोग भी आए हुए हैं इधर, तो अगर आपको हमारी वीडियो देखनी है तो सिंधी लाइव विथ सिराज लगारी को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। और आगे भी ये देखें, ये जंतरी है। जिस तरह नामों की जंतरी होती है, इधर ये घास जंतरी है। वो देखें, वो सारे लोग यहाँ पर सैर व सफ़र करने आए। ये हमारा चैनल फ़कत है ही इसीलिए कि आप लोगों को देसी प्योर चीज़ें दिखाई जाए। ये चावल है, ये सामने गन्ने की खेत है, इधर भी चावल है, इधर भी चावल है। चारों तरफ नज़र घुमाओगे तो चावल ही चावल पाओगे। और ये इधर मैं हूँ, मैं ही हूँ। फिर यार क्या चैनल, कोई एडिटिंग नहीं, कोई साउंड इफेक्ट नहीं, कुछ भी नहीं। शूट करता हूँ, थंबनेल बनाता हूँ, आप लोगों को दे देता हूँ। बस मैं चाहता हूँ कि आप लोग वो चीज़ें देखें जो गांव में होती हैं, रियली। कोई एडिटिंग नहीं, कुछ भी नहीं, साफ़ सुथरी चीज़ें आपको दिखाई जाएंगी फ़कत इस चैनल पर, जिसका नाम है सिंधी लाइव विद सिराज लगारी। ये देखें, ये जो आ रही है ना छोटी सी एक से सिंधी में असां इनके चवंदा आहियूं कसी अचे पई। इतने मच्छी भी होंगी, इतने भी होंगी। देख रहे हैं आप सब? ये देखें, ये इसका संग नायाब ये यहाँ पे तैयार है। यहाँ पे भी कुछ मछली दिख रही है। ये इनके सिंधी में चवंदा आहिनि दुबो। ये है दुबो। अल्लाह हाफ़िज़, मिलता है अगले वीडियो।